वेलकम व्यूअर्स। आज हमारा फ्लॉग 23 डेज़ ओल्ड हो गया है और आज के शेड्यूल में हमारा होता है लाइव वैक्सीन बरसा B2K का सेकंड प्रिवेंटेटिव कोर्स। इसको हम लोग 2 o'clock मॉर्निंग में प्रिपेयर करते हैं। निप्पल लाइन को ऊपर कर दिया जाता है, बर्ड को थोड़ा थर्स्टी रखते हैं ताकि 3 o'clock से जब पानी लगाएं तो बर्ड डायरेक्टली ही वाटर कंजम्पशन पे आ जाए। वाटर का कलर ब्लू इसलिए कर दिया जाता है ताकि थोड़ा सा जब इनके ये वाटर इनटेक करे तो डीप ब्लू रहे। एंड that's how we completed the course. Thank you for watching. See you tomorrow.